और इस फ़ोन का साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे 2 स्पीकर्स दिया गया है, एक है तो नीचे है जो नॉर्मली सभी फ़ोन पे होता है और एक ऊपर है। तो यहाँ पे डुअल स्पीकर दिया गया है। एक साउंड टेस्ट करके आपको सुना देता हूँ। तो इसका साउंड क्वालिटी तो आपने सुन लिया है, बहुत ही अच्छा है और इसका साउंड आप 200% तक इंक्रीज कर सकते हैं।